ओ बच्चों, कार कितनी सुंदर कार है ये। ओ देखो बच्चों, कितनी सुंदर कार है ये। वाओ, कितनी सुंदर है ये कार। ओ बच्चों, चलो हम इसको चला कर देखते हैं। वाओ, ये तो कितनी सुंदर कार है। ओ बच्चों देखो, हमने इसको चला दिया। ओ वाओ, कितनी सुंदर चल रही है कार। कितनी सुंदर है, देखो बच्चों, कितनी सुंदर कार है। ओ बच्चों, कितनी सुंदर है ये कार। ओ वाह, ये तो कितनी सुंदर कार है। बच्चों ये क्या, कछुआ। ओ वाह, कितना सुंदर कछुआ है। ओ बच्चों देखो, कितना सुंदर है ये कछुआ। ओ देखो बच्चों, इसने तो कैप पहन रखी है टेट पे। ओ वाह, कितना सुंदर कछुआ है। चलो हम इसको भी अभी चलाएंगे। ओ वाह, कितना सुंदर कछुआ है। ओ बच्चों, चलो हम इसको चला कर देखते हैं। ओ हमने इसको ऑन करते हैं हम इसको। ओ हमने इसको ऑन कर लिया। ओ वाह, कितना सुंदर है। ओ ये तो चलने लगा। ओ वाह, कितना सुंदर कछुआ है ये। ओ देखो बच्चों, कितना सुंदर है कछुआ। ओ ये क्या जेसीबी और कार। ओ वाह, कितनी सुंदर है ये दोनों। ओ चलो पहले हम जेसीबी को चला कर देखते हैं। वाह, कितनी सुंदर जेसीबी है ये। ओ वाह, कितनी सुंदर है। ओ ये क्या, कार। ओ इसका रिमोट। ओ चलो हम इसको इस चलाएंगे। पहले हम इस कार को देखते हैं। ओ वाह, कितनी सुंदर कार है बच्चों ये। देखो बच्चों, ये तो पुलिस की कार लगती है। ओ वाह, कितनी सुंदर कार है ये। ओ चलो हम इसको ऑन कर लेते हैं। ओ हमने इसको ऑन कर लिया। चलो हम अब इसको रिमोट से चलाएंगे। ओ वाह, कितनी सुंदर कार है। ओ ये तो चलने लगी। ओ वाह, कितनी सुंदर कार है ये। ओ ये क्या है। ओ बच्चों ये क्या ऊँट। ओ वाह, कितना सुंदर ऊँट है। ओ बच्चों देखो, कितना सुंदर ऊँट है ये। ओ चलो हम इसको भी चलाएंगे। पहले हम इसको देख लेते हैं। ओ वाह, कितना सुंदर ऊँट है। ओ ये क्या है, बिल्ली। ओ वाह, कितनी सुंदर बिल्ली है। ओ बच्चों देखो, कितनी क्यूट बिल्ली है ये। ओ वाह, कितनी क्यूट है ये बिल्ली। चलो हम इसको चला कर देखते हैं। ओ वाह, ये तो कितनी सुंदर चलती है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय बाय।